तो दोस्तों नमस्कार। आप देख सकते हैं ये है ऑक्टर की एसी, जिसको हमारे स्टूडेंट एमसी इलेक्ट्रिक एंड टेक सोल्यूशन 2.0 ट्रेनिंग सेंटर के स्टूडेंट गए हैं। ये बलिया ज़िले का कंप्लेन था, जहाँ पे इसको चेक किया जा रहा है। इसका कूलिंग ये एसी नहीं कर पा रही है, इसलिए इसको खोल के अंदर चेकिंग का प्रोसेस चल रहा है। तो अगर आपको भी सीखना हो या सर्विस कराना हो तो आप दिए गए नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं और इंस्टीट्यूट पे विज़िट भी कर सकते हैं। अभी न्यू बैच स्टार्ट हुआ है, आप ज्वाइन भी कर सकते हैं सीखने के लिए। एसी के साथ आप कूलर, वॉशिंग मशीन, इलेक्ट्रिकल वायरिंग इत्यादि भी सीख सकते हैं। कमेंट करें और शेयर भी करें। धन्यवाद।